एंड्रॉयड में कर्सर तो फिजिकल माउस लगाने से ही आता है, बट कुछ एप्लीकेशन भी है जिससे कर्सर आ सकता है। और अगर आप चाहते हो कि आपका जो कर्सर है वो ऑटो क्लिक हो उसमें और कई सारे क्लिक्स एक साथ होते रहें, तो उसके लिए एक सिंपल पैड करके ये माउस कर्सर है, इसको हम लोग डाउनलोड करके ओपन करेंगे। कुछ 2 सेटिंग है इसमें। पहली सेटिंग इसमें जो ब्लू कलर की इसमें दिख रही है, इसी में हम लोग को क्लिक करना है। तो हम फर्स्ट सेटिंग में इसके जाएंगे। जाने के बाद यहाँ से नीचे इसी को एप्लीकेशन में ढूंढ लेना है। ढूंढने के बाद हमें यहाँ से इसको क्या करना है, एक्टिव कर लेना है। सिंपल टच पैड वाला है, इसको देखो मैंने यहाँ से एक्टिव कर लिया। एक्टिव करने के बाद फिर इसमें एसेबिलिटी में जाकर के नेक्स्ट सेटिंग करनी है। एग्री करके यहाँ से मैंने फिर उसको ढूंढा है। यहाँ पर सिंपल पैड में आकर के इसको यहाँ से अलाउ कर देते हैं। अब यहाँ से बैक जाकर के कुछ सेटिंग्स और करनी है, तो मैं वहीं पर एप्लीकेशन जाता हूँ, इसको स्टार्ट करता हूँ, फिर यहाँ से स्किप करता हूँ। स्किप करने के बाद अब इस पैड को हम लोग चला के देखेंगे चलेगा। अब चलते हैं दूसरे नेक्स्ट एप्लीकेशन की तरफ। वहाँ पर इसको ओपन करके हम दिखाते हैं कि रिपीट कैसे करते हैं। रिपीट वाले उसमें क्लिक किया और मैं 25 लिखूँगा। 25 करने के बाद यहाँ से जब मैं ओके करूँगा तो आप देखिएगा कि यहाँ पर किस तरह से रिपीट करता है।